Okay, I guess I am live. Good morning, everyone. Good morning. Okay, so day before yesterday, I have released a poll regarding the next live session topic. We had two options, which was permutation and combination, PNC, and probability. And the second option was 2D geometry. And most of you have voted for permutation and combination and probability. So as requested, I have, and as promised, I have made two questions from probability, from permutation and combination, and I will make another series of videos regarding this. Let's say I will make another 2 to 3 videos on permutation, combination and probability, covering couple of important questions. So we are not going to do with the we are not going to do any basic concept out here, because I'm sure that most of you are aware of the basic concept, and I expect before watching this video, I expect you to be abreast about the certain formulas and certain concepts with the permutation and combination. So in this session, in this series of permutation, combination and probability, I will take a couple of good questions and explain them to you. Take care. So I think we are good to go. Okay, so let us start. The question is very simple, but we have to understand the concept of selection and arrangement. कब सिलेक्शन करना है, कब अरेंजमेंट करना है, और क्या अरेंजमेंट से पहले सिलेक्शन करना है या फिर अरेंजमेंट के बाद सिलेक्शन करना है. सो दीज आर दी थिंग्स दैट वी विल अंडरस्टैंड इन दिस टू क्वेश्चंस. टू सिंपल, लुक्स वेरी सिंपल, बट यू हैव टू अंडरस्टैंड द क्रक्स ऑफ इट. ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं. क्वेश्चन नंबर वन सेज, बाय द वे दिस इज अ डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चन. दिस इज अ डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चन एंड सम ऑफ यू वर आस्किंग फॉर डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चंस which were which comes in the IBPS PO mains and the clerk mains examinations. So this video is for you guys. So the first question says that in how many ways can a password of 7 length characters be designed? Okay, I've understood the question. Let us look at the statement one. The password contains only digits, distinct digits and distinct वॉवल्स इन ऑल्टरनेट पोजिशंस. अच्छा, तो मतलब 7 डिजिट का जो पासवर्ड होने वाला है, 1 2 3 7, तो ये जो 7 डिजिट का पासवर्ड होने वाला है, दैट विल कंटेन डिस्टिंक्ट वॉवल्स एंड डिस्टिंक्ट डिजिट्स. डिजिट्स मेरे पास क्या है, 0 to 9, सो वी हैव टोटल 10 डिजिट्स. वॉवल्स क्या है मेरा, ए ई आई ओ यू, सो वी हैव 5 वॉवल्स आउट हियर. सो आर सैम्पल स्पेस इज डिफाइंड आउट हियर. तो मेरे को सैंपल स्पेस कहां से उठाना है, ये 10 डिजिट्स और ये 5 वॉवल से उठाना है. राइट, आई हैव अंडरस्टूड दिस. नेक्स्ट, नाउ द पासवर्ड कंटेन्स डिस्टिंक्ट डिजिट्स एंड डिस्टिंक्ट वॉवल्स इन ऑल्टरनेट पोजीशंस. अब ऑल्टरनेट पोजीशंस मतलब क्या होगा, डिजिट आ गया वॉवल्स आ गया, डिजिट आ गया वॉवल्स आ गया, डिजिट आ गया वॉवल्स आ गया, राइट, फिर डिजिट आ गया. नाउ दिस इज अ 7 डिजिट पासवर्ड. नाउ द प्रॉब्लम विद दिस स्टेटमेंट इज दैट यू डोंट नो whether the password is starting with the digit or the password is starting with a vowel. So this, in this case, let's say this is case number A. In case number A, the password is starting with the digit. However, there could be another case where this is a scenario. The password is starting with a vowel. So it means that in case number A, we have 4 digits and 3 vowels, and case number B, we have 4 vowels and 3 digits. I hope that is understood. ठीक है, तो अगर ये समझ में आ गया, तो लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड कि ये दोनों जब हम लोग करेंगे, क्या ये दोनों सेम रिजल्ट मेरे को देने वाला है. विल इट गिव मी अ यूनिक सोल्यूशन, दैट इज समथिंग वी नीड टू डिटरमाइन ओवर हियर. ठीक है, अगर ये दोनों यूनिक सोल्यूशन नहीं देता है मेरे को, तो स्टेटमेंट वन इज इनसफिशियंट टू आंसर द क्वेश्चन. अगर ये दोनों सेम सेम आंसर देता है, देन आई कैन यू नो से दैट कि
statement one is sufficient to answer the question. However, at the very first look, I can say that this is not going to give me the unique solution, because digits mera 10 hai, vowels mera 5 hai. Okay, so the sample space is different in these two cases. So given this question, at first glance I will say that statement one is insufficient to answer the question. However, since you are not that well versed with permutation and probability, I will give you a certain examples. I'll give you the entire solution of this case one and case two, the case A and case B. So let us go ahead and understand the entire concept behind it. However, in the exam format, in the exam condition, I will simply understand this ki alternate positions ka funda hai, kuch bhi ho sakta hai, digit bhi ho sakta hai, vowels bhi ho sakta hai. I will straight away mark the answer as statement one is not sufficient. Okay? But for the sake of understanding, let me just give you a brief explanation of it. Let me know if you have any queries till this point. I can give you another 20-30 seconds. ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं सॉल्यूशन पर तरफ. अच्छा, द क्वेश्चन इज सेइंग दैट डिजिट मेरा पहले शुरू होने वाला है, मतलब जो पहला वाला केस है. सो इन दैट केस वी आर ट्राइंग टू फोकस ऑन द फर्स्ट वर्ड और द फर्स्ट कैरेक्टर व्हिच इज डिजिट. ठीक, तो मेरे पास डिजिट कितना है? डिजिट मेरे पास है 10, 0 to 9. तो 10 में से मेरे को कितना डिजिट चाहिए भाई? मेरे को चाहिए सिर्फ 4, राइट? आई होप यू अंडरस्टूड दिस. मेरे पास डिजिट कितना है? 10 है. ठीक है, तो 10 में से मेरे को कितना डिजिट चाहिए? इधर मेरे को चाहिए 4. ठीक है, तो आई कैन राइट दैट एज 10c4. सो यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट हियर यू नीड टू फोकस ऑन द सिलेक्शन फर्स्ट एंड देन यू गो टू द अरेंजमेंट पोर्शन. पहले सिलेक्ट करो, उसके बाद अरेंज करो उसको, राइट? आई होप यू अंडरस्टूड दिस. सो 10c4 बिकॉज 10 डिजिट्स एंड आउट ऑफ विच आई नीड ओनली 4 डिजिट्स. ठीक है, 10c4 हो गया. अच्छा, वॉवल्स का क्या किस्सा होगा? वॉवल्स का क्या होगा? हाउ मेनी वॉवल्स डू वी हैव? 5. हाउ मेनी डू आई नीड? 3. सो 5c3. आई होप यू अंडरस्टूड दिस. दोनों मिला के 7 हुआ ना, 4 + 3 = 5, 4 + 3 = 7, दोनों मिला के 7 हो गया. नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ 10c4? 10c4 इज नथिंग बट 10c6. आई होप यू नो NCR, N, C, n minus r. This concept is something that you should be aware of. ठीक है, so 10c4 is nothing but 10c6. अब 10c6 का वैल्यू क्या होगा? 10 into 9 into 8 into 7, right? Are you guys getting it? ठीक है, क्योंकि 6 फैक्टोरियल तक तो पूरा कट जाएगा. आर यू गाइस गेटिंग इट? जस्ट लेट मी नो. Is that understood, guys? Ten C
NCR is nothing but NCN minus R. So if you take 10C4, it is nothing but 10C6. ठीक है ना? ठीक है, सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ 10C4? 10C4 का वैल्यू क्या हो जाएगा? दो सौ दस। ये सुनो, 10C4 का वैल्यू क्या हो जाएगा? 210। आई विल नॉट टेल यू हाउ टू कैलकुलेट एनसीआर, आई विल नॉट टेल यू हाउ टू कैलकुलेट एनसीआर, लेट मी रिमूव इट। I expect you to calculate what is 10CR and what is NCR and all PR and all those things. I'm sure that you guys are aware of it. So 10C4 का वैल्यू कितना आ जाएगा? 210। ठीक है, तो अगर ये 210 होता है, सो इफ दिस इज 210, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ 5C3? 5C3 का इज नथिंग बट 5 इंटू 4 डिवाइड बाई 5 इंटू 4 डिवाइड बाई 2, राइट? सो इट इज कमिंग आउट टू बी 10। ठीक है ना भाई, आई यू हैव अंडरस्टूड दिस? जस्ट डू द मेंटल कैलकुलेशंस, इट्स ऑल दैट यू नीड टू डू आउट हियर। ठीक है, तो अगर ये हो गया मेरा सिलेक्शन ऑफ फोर, आई एम गोइंग अ बिट स्लो विद दिस सो दैट यू अंडरस्टैंड। सो अंडरस्टैंड दैट वी हैव डिसाइडेड ऑलरेडी द फोर आइटम्स और द फोर कैरेक्टर्स व्हिच आर डिजिट्स, एंड वी हैव ऑलरेडी फिगर्ड आउट द फोर थ्री अदर कैरेक्टर्स व्हिच आर वॉवल्स। ठीक है, तो ये जो चार डिजिट्स है, दीज फोर डिजिट्स कैन ऑल्सो बी अरेंज्ड इन हाउ मेनी वेज? विद इन देमसेल्स दे कैन बी अरेंज्ड इन फोर फैक्टोरियल वेज। सिमिलरली दीज थ्री वॉवल्स कैन ऑल्सो बी अरेंज्ड देमसेल्स विद इन, यू नो, दे कैन अरेंज देमसेल्स विद इन थ्री फैक्टोरियल वेज, राइट? सो फोर फैक्टोरियल मतलब कितना हुआ? 24। थ्री फैक्टोरियल मतलब कितना हुआ? 6। सो द मल्टीप्लीकेशन ऑफ ऑल दीज थिंग्स वुड बी द आंसर। सो दैट वुड बी 24 इंटू 6। आई एम राइटिंग इट इन अ ब्रैकेट, देर इज अ रीजन बिहाइंड इट, एंड वी हैव 210 इंटू 10 आउट हियर। ठीक है, आई एम नॉट कैलकुलेटिंग दी एग्जैक्ट फिगर, ठीक है, इट्स नॉट रिक्वायर्ड। नाउ दिस इज केस नंबर ए। नाउ लेट मी अंडरस्टैंड व्हाट इज केस नंबर बी। केस नंबर बी में क्या है? वी हैव फोर वाउल्स एंड वी हैव थ्री डिजिट्स। तो फोर वाउल्स कहां से चूज करना है? पांच वाउल्स से। 5C4 हो गया, आई एम नॉट गोइंग अहेड विद द कैलकुलेशन पार्ट। 5C4 इज 5C1, यू नो दैट। ओके, नाउ दीज फोर वाउल्स कैन अरेंज देमसेल्स इन हाउ मेनी वेज? फोर फैक्टोरियल वेज। तो 24 हो गया। Now we have how many digits? We have three digits required, and out of which we have 10 digits, out of which we got three digits. So 10C3. 10C3 is nothing but 10C7. You can also calculate like that, and you can get the answer to be 120. Right? Now these three vowels can also arrange themselves in three factorial ways, which is 6. Into 6. The reason why I wrote 24 into 6 out here is because that will get you know, nullified, that will be cancelled out while we are comparing, right? Now you can see that this case number A is this part is nothing but 2100, and this part is nothing but 600. So we are not getting a unique solution between these two cases A and B. Dusra ek alag hi values de rahe dono. So we cannot identify what is the answer from this statement. So statement one alone is not sufficient. What about statement two? Statement two is saying that the password must begin with a digit. Now forget about statement one. So whenever you're moving on to the second statement, we'll forget about the previous statement. So statement two is saying that it must start with a digit, but we do not know ki wo digit hi hoga sirf, ki wo consonant bhi ho sakta hai, kya wo vowels bhi ho sakta hai,
या फिर कोई अल्फा न्यूमेरिक लेटर आएगा, वी डू नॉट नो. क्या वो कहीं स्पेशल कैरेक्टर्स आने वाले, एट द रेट, हैश, परसेंटेज, क्या आने वाला है, वी दैट इज समथिंग वी हैव नो क्लू अबाउट. सो वी नीड टू से दैट स्टेटमेंट वन इज ऑल, स्टेटमेंट टू इज ऑल्सो नॉट सफिशियंट टू आंसर द क्वेश्चन. नाउ वॉट हैपन्स इफ वी कंबाइन दीज टू स्टेटमेंट्स, इफ यू कंबाइन वन एंड टू, वी कैन से दैट दिस इज द केस दैट वी आर लुकिंग फॉर. इट मस्ट स्टार्ट विद द डिजिट, तो मतलब दिस इज केस नंबर ए दैट वी आर लुकिंग फॉर. ठीक है, सो कंबाइनिंग वी कैन आंसर द क्वेश्चन. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. लेट अस मूव टू द सेकेंड क्वेश्चन. द सेकेंड क्वेश्चन सेज दैट डिफरेंट कोड वर्ड्स आर फॉर्म्ड यूजिंग द लेटर्स ऑफ द वर्ड सिस्टम्स. अच्छा, सिस्टम्स का जो वर्ड है उसको लेके डिफरेंट कोड वर्ड्स आर फॉर्म. ठीक है, सो हाउ मेनी सच कोड वर्ड्स कैन बी फॉर्म्ड. स्टेटमेंट वन क्या बोल रहा है, स्टेटमेंट वन बोल रहा है द कोड वर्ड्स फॉर्म्ड मस्ट हैव फोर लेटर्स. अच्छा, सो स्टेटमेंट वन इज सेइंग, लेट मी टेक इट टू बी केस ए, इट इज हैविंग फोर लेटर्स. अच्छा, सो इट इज हैविंग ओनली फोर लेटर्स. तो अगर फोर लेटर्स होता है, अगर वो फोर लेटर्स होता है, सो हाउ मेनी सच कोड वर्ड्स आर पॉसिबल. डू वी हैव अ डेफिनेट आंसर टू दिस, डू वी हैव अ डेफिनेट आंसर टू दिस? नो, ऑब्वियसली नॉट. कुछ भी हो सकता है, रिपीट हो सकता है, रिपीट नहीं भी हो सकता है, एस एक बार आ सकता है, एस दो बार आ सकता है, राइट? सो दीज आर सॉरी एक्सक्यूज मी, सो विच मीन्स दैट वी आर नॉट एबल टू आंसर द क्वेश्चन विद स्टेटमेंट वन. नाउ व्हाट अबाउट स्टेटमेंट टू, लेट अस डिनोटेड बाय केस बी. सो स्टेटमेंट टू इज सेइंग दैट इफ एनी कोड वर्ड द सेम लेटर मे बी इन एनी कोड वर्ड द सेम लेटर मे बी सिलेक्टेड एज मेनी टाइम्स एज इट ऑकर्ड इन द वर्ड सिस्टम्स. तो मतलब स्टेटमेंट बी टू में बोल रहा है कि देयर इज अ कोड वर्ड एंड उस कोड वर्ड में सेम लेटर चूज कर सकते हो जितना बारी वो सिस्टम्स में आया, सिस्टम्स वर्ड में आया. तो मतलब सिस्टम वर्ड में रिपीट कौन सा लेटर हुआ है, रिपीट कौन सा अल्फाबेट हुआ है, एस. तो एस तुम एक बार भी ले सकते हो, दो बार भी ले सकते हो, तीन बारी भी ले सकते हो. ठीक है, बिकॉज एस कितना बारी आया, तीन बार आया. और तो कोई लेटर, और तो कोई अल्फाबेट नहीं है जो कि, और तो कोई लेटर नहीं है जो कि रिपीट हुआ है, राइट? देयर आर नो अदर अल्फाबेट्स, देयर नो अदर लेटर्स दैट हैज बीन रिपीटेड. ठीक है ना, सो यू कैन टेक एस वन टाइम, टू टाइम, थ्री टाइम. बट द प्रॉब्लम विद स्टेटमेंट टू इज दैट वी डू नॉट हैव द रिस्ट्रिक्शन, और वी हैव नॉट बीन स्पेसिफाइड अबाउट द नंबर ऑफ लेटर्स. कितना लेटर का कोड वर्ड होगा, दैट इज समथिंग वी हैव नॉट बीन गिवन. वो फोर लेटर हो सकता है, वन लेटर हो सकता है, छह लेटर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. सो अगेन वी आर नॉट एबल टू आंसर द क्वेश्चन फ्रॉम स्टेटमेंट टू एज वेल. बट लेट अस कंबाइन एंड सी इफ यू आर एबल टू आंसर द क्वेश्चन और नॉट. सो वी नो दैट फॉर श्योर इट इज गोइंग टू बी अ फोर लेटर्स वर्ड फ्रॉम स्टेटमेंट वन. नाउ फ्रॉम स्टेटमेंट टू वी कैन से दैट द लेटर हैज ऑकर्ड एज मेनी टाइम्स एज इट occurred in the word systems. Now there can be a couple of cases for it. As I said, this is one case. The other case is that all the letters in the four letter word are distinct. So, matlab, how many letters are there, by the way? S is there, Y is there, T is there, E is there, M is there. So we have five distinct letters out here. Out of which I can see that we have to choose only four. Okay? So case. So let me take the case one by one. So what could be the first case? The first case would be when all the letters are distinct. So we can say that all the letters are distinct. So if I say that all the letters are distinct, which means that I need to select four letters out of the five distinct letters. So that can be done in 5C4 ways, which is nothing but five ways, 5C1. And these four can arrange themselves in four factorial ways, which is again 24. So 24 into 5 is coming out to be 120 ways. I hope you have understood this. Okay. Now let us look at the next case. Next case kya hoga? S is appearing only twice. Okay. S is appearing only twice or two times.
ठीक है, तो अगर एस दो बारी आता है, ठीक है, इफ एस इज कमिंग इन टू प्लेसेस देन द रिमेनिंग टू प्लेसेस हैज टू बी फिल्ड, एस को छोड़ दो, द रिमेनिंग टू प्लेसेस हैज टू बी फिल्ड बाय दीज फोर कॉन्सोनेंट्स और दीज फोर अल्फाबेट्स। सो इन चारों में से मेरे को दो सिलेक्ट करना है, विच इज 4C2। ठीक है, और ये भी ध्यान रखना है मेरे को कि ये जो एस रिपीट हुआ है इसका टोटल आंसर क्या होने वाला है। 4 फैक्टोरियल डिवाइड बाय 2 फैक्टोरियल, विच इज नथिंग बट n फैक्टोरियल डिवाइड बाय p फैक्टोरियल। p फैक्टोरियल क्या है? जितना बारी लेटर रिपीट हुआ है। ठीक है, सो एस हैज बीन रिपीटेड 2 टाइम्स, सो 4 फैक्टोरियल बाय 2 फैक्टोरियल दैट इज कमिंग आउट टू बी 24 बाय 2, विच इज 12। नाउ 6 इंटू 12, विच इज 6 इंटू 12, which is coming out to be 72 ways. Now what is the third case? Third case kya hai? S has been taken 3 times. Agar S ko 3 times lena hai, to matlab X is coming at 3 places out here. S is taking up 3 places. If S is taking up 3 places, which means that we are left with 4 other letters out of which we need to select only one. So 4C 1 ways. So that is 4 ways. And also remember, again this, by this method, 4 n factorial divided by p factorial. So this would be 4 factorial divided by 3 factorial, which is 24 by 6, which is 4. If you multiply it, so it is coming out to be 16 ways. Now this is the total number of ways. 1 plus 2 plus 3 is the total number of ways in which we will have a 4-digit coded letter where the same letter can be used as many times as it appeared in the word systems. So if we add this thing, 120 plus 72 plus 16, 72 plus 16 is nothing but 88, and 120 plus 88 is 208. So 208 is the number of ways in which you will have this question solved. Okay, so if you combine 1 and 2, you will find the answer. Okay, so I hope this was easy, this was understood, and I will come up with a bit more difficult questions, a bit more moderate kind of questions in the next live session. Thank you guys. Goodbye.